रिवर्स स्ट्रेट इसलिए दिया गया है ताकि जब तुम गियर बॉक्स खोलो तो तुम्हें कंफर्म ये याद रहे कि कौन सा रिवर्स गियर है। समझ में आई? देखने से पता लग जाए कि ये स्ट्रेट है, इसका मतलब ये रिवर्स है। समझ गए? इसलिए इसको सीधा दिया जाता है, उल्टा घुमाने के लिए नहीं। और दूसरी चीज, इनपुट शाफ्ट का काम है घूमना, ये हमेशा क्लॉकवाइज घूमेगी, कभी एंटी क्लॉकवाइज नहीं घूमेगी, क्योंकि ये कनेक्टेड है इंजन से। इंजन क्लॉकवाइज घूमेगा तो ये क्लॉकवाइज। अगर मैंने